नन मोमोग इंशाल्लाह बदी लेक्चर के ओपन का या पटस रहते ये पश्तो के ते गुंगाट है अदीबो मुन ये उजे सना की और सवजा दो और दी ट्रीटमेंट सदी दी प्रिवेंशन सदी ताकि मफमानो तक ये दे बारे के उन्हें मुन लेक्चर वर्क बल दा ओपन कफ चला दा तकरीबन हर मशरूम तक की आगो मशरूमान तो चाहो किम सैनिटेशन आगो माहौल सपार नवी खासकर आगो मशरूमान तो ज़रूरत कीजिए पुंगाटो खाए थे मुंगा पश्तो की हो दाटो खाए किम कान से चीज़ों दा कफ द ट्रेम से ना मशरूम नवाजी दे त्रिपरे वह बैक्टीरिया रिस्पांसिबल तो चाहे दी वजह मुताबिक दा बीमारी कीजिए ओपन कप अगर तरवाइल शीचे पॉडोडोलर पटोसिस दा बैक्टीरिया तो चाहे ना दा बीमारी कीजिए और दा स्प्रेड कीजिए संगे वो बलना वो मशरूम ना बलता या बलना संगे कीजिए दा खासकर मुंग दा लेना की माल लियाड़ा की माल सले बची सी दा चिबल मसरा हेल्थी पर्सन सा टेक्शिया दा सवाल किया और कि तुशी सारे सर है कि चम्मच इस्तेमाल किया ये सब नोरा ज़रूरी सामान मुझे इस्तेमाल कुछ या ये दी वजह ना खदा ओपन कप चीज़ दा की दलाशी खासकर दाता ऊपरी दा कि मशमान तक कीजिए क्या हो एज अंडर 5 ईयर भी दा तकरीबन 90% दा ये खदा चे दो मशमान तक कीजिए दा ओपन कप की आगा 5 साल ना लोन दे उम्र भी बल जो मुंडा साइंस सेंटर में सदी दिला मात सरंगी तो संग हिदा वया चिदा ओपन कप चिदा दा गुंगाटो खायदा ठीक है दृष्ट स्टेज दिखा ना पहला स्टेज के मशरूम ता सोशी अगिता एलर्जी टाइप सिम्टम है तो जाए फॉर एग्जांपल स्टर्गिस रेशी कंजक्टिवाइटिस में तो या रेनाइटिस तो जुकाम शल कफ शी स्नीजिंग शाम कि चिंग में थे पुशायती दा तबाई कीजी सोड़ाई कीजी दादी फर्स्ट स्टेज दा कना इतना मुझे कैटेरल स्टेज हर तक वाला शो सेकंड स्टेज के सोशी मशरूम बुखारी की कांसी दादी ता लगातार की खतर चे दी ता उल्टा ही पकड़ी नहीं उल्टा कल पो की दी बंदे उमटी बता मोटो करो शिदा कफो और बल तखसकर पाकिस्तान टेम्पल दा मशरूम तक कीजिए दिदा मुझे परामर्श मल स्टेज होता है सो बल किम स्टेज दा की दा तकरीबन काम आशी है ना कचे दिकी बया तकरीबन 90% या 95% दा सिम्टम देवर ख़त्म शे आगे तो मुझे कन्वर्जन स्टेज हुए लसो बल कचरे दे मुंग इलाज ना उनका प्रॉपरली दे उबिया कॉम्प्लिकेशन कचे मटो दा सीवियर टाइप तरो शे आगे के निमोनिया की तलाशी आगे के बो इंट्राक्रेनियल ब्लीडिंग दिमाग की या हेड की लीजन के बो वशी ब्लीडिंग वशी बिना या वो मसलन कैपिलरी दा वो डैमेज शी बल इंट्रा ओकुलर ब्लीडिंग हा के दरश इंट्रा ओकुलर ब्लीडिंग के तई कला आई के ब्लीडिंग वशी दा बल सिम्टम के दा कन्वर्जन के दरश इफेक्ट तो वशी दिता जड़की बीमारी थी है ना दिता दाहत की दरश उस दाहोदी मुझे साइंस सिम्टम काजेस स्प्रेड ता सब वाजे न की तामोंगा हुए ल दे पास अब उस मुंगते कोई जो दे इन्वेस्टिगेशन संगे कीजिए असल इन्वेस्टिगेशन ची दादा मुझे चिपोसा दे साइंस सेंटर में हुए दिन हम मालूमात न मालूमी की चिदा ओपन कफ या पटोसिस दा हो हम काम लेकिन टेस्ट की मलेरिया रहता टीसी खासकर सीबीसी भी था देखे ना टीसी की टोल बीसीबीसी की टोल सी टीसी सी है ना वार्ड ब्लड सेल की बल स्वाब कल्चर में तक की देना था मालूमी की चिदा गदा
open cup څنګه چې سو کلچر چې تاسو دینه په بکټریا ایسولیټ کیه او نزوفرین نه دی خپل غوخلی غیر د بکټریا ایسولیټ کوي بل د دې پرې ټریټمنټ سره ټریټمنټ مشوم دی پرې دا ਵਿਚਾਰ دا چې د ګډ نیوټریشن موږ ورکو سیرپ ورکو مختلف قسم دا سیرپ موجود دی هو دا سلور ټایپ سیرپ دا سي دي چې دا کار کوي پکې د کې اسیفایل ورکول شي کلریټیکشن کلریټیک یا زیترومایسین ورکول شي سینوکیپ ورکول شي دا میتوډین فارموله کې بل دا کې ساشي چې دی اېری کې سي مونټیټ کې سي 4 ملي ګرام دا ورکول شي بل آیولیف एक्सट्रैक्ट चीज़ें कि किम आईवी फैलने का को पर भी और बल मुठलिकास ते ट्रीटमेंट ज़्यादा चीज़ा वो ताकि सांसें चीज़ा वो मस्तान वर्काएं रात के वक्त तो कच्चे दी टू हाई बेड सख्त की दे अच्छे वर्क के दास टू हाई दी करोशी बल क्लेट्रिक सिरप वर्कावाला शे डोज मुताबिक समरा वेट भी एज भी तो कच्चे दे हम 207 मिलीग्राम पर की जब वर्कावे Dasha Mungo Open Cup or Partasisa.